बीइंग अ पावर लिफ्टर आपको हैवी वेट लगाने के साथ साथ अपने जॉइंट्स की मोबिलिटी और फ्लेक्सिबिलिटी का भी ध्यान रखना चाहिए, जिसके लिए मैं डेली बेसिस पे कंज्यूम करता हूँ मसल फिश का ये जॉइंट फिश, जो कि बिल्कुल ही शुगर फ्री है और आपके बोन्स को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, जिससे कि आपका हैवी लिफ्ट कर पाना और भी ईजी हो जाता है।